एक बार की बात है, एक छोटी सी क्यूट बच्ची थी जिसका नाम हिना था। हिना के घर के पास एक प्यारी सी बिल्ली रहती थी। बिल्ली अक्सर गली में खेलती और हिना दूर से उसे देखकर खुश हो जाती। एक दिन बिल्ली बारिश में भीग गई और सर्दी से कांप रही थी। हिना ने उसे अपनी छतरी के नीचे जगा दी और आहिस्ता से कहा, डरो मत, मैं तुम्हारी दोस्त हूं। बिल्ली ने मियाऊं कहा, जैसे शुक्रिया अदा कर रही हो। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की दोस्ती गहरी हो गई। हिना उसको दूध देती और बिल्ली हिना के साथ खेलती। वो गेंद को पकड़ने का खेल खेलते और शाम को सहन में साथ बैठ जाते। जब भी हिना उदास होती, बिल्ली उसके पास आकर प्यार से लिपट जाती, जैसे कहती हो, मैं हूं ना। उस दिन से हिना और बिल्ली की दोस्ती सबके लिए मिसाल बन गई।